क्या उंगलियां चटखाने से हाथ कमजोर हो जाते हैं? क्या आपने कभी अपने हाथ, घुटने या गर्दन के जोड़ों से टक की आवाज सुनी है? ये आवाज सुनकर कुछ लोग घबरा जाते हैं, जबकि कुछ को सुकून मिलता है। लेकिन ये आवाज आती क्यों है? क्या ये किसी बीमारी की अलामत है या ये एक नॉर्मल अमल है? सबसे पहले तो ये जान लें कि जब आप अपने जोड़ चटखाते हैं तो हड्डियां नहीं टूटती। ये आवाज दरअसल जोड़ों के अंदर मौजूद एक माया की वजह से आती है, जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये माया जोड़ों को चिकना रखता है ताकि हड्डियां आसानी से हरकत कर सकें। जब हम कोई जोड़ चटखाते हैं तो जोड़ के अंदर का दबाव बदल जाता है। इस दबाव की तब्दीली से गैस के छोटे बुलबुले बनते या फटते हैं और यही टक की आवाज पैदा करते हैं। लेकिन क्या जोड़ चटखाने से कोई नुकसान भी होता है? ज्यादातर तहकीक ये बताती है कि अगर जोड़ चटखाने से दर्द ना हो तो ये खतरनाक नहीं है। 2011 की एक तहकीक के मुताबिक जो लोग रोजाना उंगलियां चटखाते हैं, इनमें गठिया होने के शवाहद नहीं मिले, बल्कि एक मशहूर डॉक्टर ने 60 साल तक एक हाथ की उंगलियां चटखाई और दूसरे हाथ को नहीं चटखाया और दोनों हाथों में कोई फर्क नहीं आया। लेकिन अगर जोड़ चटखाने के साथ दर्द या सूजन हो तो ये किसी मसले की निशानी हो सकती है। ऐसे में डॉक्टर से मशवरा लेना बेहतर होगा। कुछ लोगों का मानना है कि जोड़ चटखाने से हाथ कमजोर हो जाते हैं, लेकिन इसका कोई साइंसी सबूत नहीं मिला। हाँ, अगर आप जबरदस्ती जोड़ चटखाएं तो जोड़ों के नरम हिस्सों को नुकसान पहुंच सकता है। ये भी दिलचस्प बात है कि हर किसी के जोड़ एक जैसे नहीं चटकते। कुछ लोगों के जोड़ कुदरती तौर पर ज्यादा लचकदार होते हैं और वो बगैर कोशिश के भी जोड़ चटकने की आवाजें निकाल सकते हैं। तो अगली बार जब आपके जोड़ों से टक की आवाज आए तो घबराएं नहीं। ये कुदरती अमल है और आमतौर पर बेजरर होता है जब तक के दर्द ना हो। आपका क्या ख्याल है? क्या जोड़ चटखाने की आदत फायदेमंद है या नुकसानदेह? अपनी राय कमेंट्स में जरूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।